how are you? Welcome back to my channel. Hope you all are doing well. So a very happy new year to all my friends. आप सबको नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं. आज का जो मेरा टॉपिक है वो इस बारे में है कि अभी ऑलमोस्ट थोड़ी विंटर है, थोड़ी जा रही है, थोड़ी आ रही है सर्दी. इस दौरान जो ठंड पड़ती है, बेबीज़ जो होते हैं, बच्चे, इस सारी चीज़ें बहुत जल्दी उनको अफेक्ट करती है, तो उनको कफ कोल्ड हो जाता है. ऐसी कौन सी चीज़ें हैं घर पे, आप उनका कैसे ध्यान रख सकते हैं, कैसे आप उनकी जो इम्यून सिस्टम है उसको बूस्ट कर सकते हैं, उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगी. अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा. लेट्स गेट स्टार्टेड. सबसे पहले जो चीज़ है वो ये है कि अगर बेबीज़ को कफ कोल्ड हो गया है तो उनको फर्स्ट ऑफ ऑल आप जितना हो सके उतना लिक्विड पे रखिए. उनको इस दौरान फूड खाने का मन बहुत ना करे तो इट्स ओके. जो भी आप खाना दे रहे हो उसको लिक्विड के फॉर्म में दीजिए तो वो बहुत अच्छा रहेगा. वो क्या करेगा, उसका जो म्यूकस होता है उसको वो जल्दी से निकाल देगा और उनको हाइड्रेट रखने में भी हेल्प करेगा. ये मेरा सजेशन है कि आप बेबी को लिक्विड ज़्यादा से ज़्यादा दीजिए. सेकेंड पॉइंट ये है कि उनकी डाइट का खास ध्यान रखें. डाइट में आप उसको फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, ग्रीन वेजिटेबल्स दीजिए तो बहुत अच्छा रहेगा. कैरेट है जैसे, फिर पटेटोज़ है, स्वीट पटेटोज़ है, ये सब आप उसको दे सकते हैं. विटामिन सी से भरपूर फ्रूट्स होते हैं, वो सब उसको दीजिए. अगर आप नॉनवेज खा रहे हैं तो चिकन सूप है, मशरूम सूप है, ये सब उसको दे सकते हैं. राइस वाटर है, मूंग दाल का पानी है, ये सब चीज़ें इस दौरान बहुत हेल्प करती है. जो उसकी इम्यून सिस्टम होती है उसको बूस्ट करती है और उनको जो कफ और कोल्ड है उसके खिलाफ लड़ने की ताकत देती है. ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी होती है. आप घर पे उनका ऐसे ध्यान रख सकते हैं. यस, और जो थर्ड थिंग है, आप उनके लिए वेपराइज़र यूज़ कर सकते हैं या फिर जो आता है कूल मिस्ट ह्यूमिडिफायर. हाँ, ये भी अच्छा होता है बेबीज़ को. इस दौरान आप ये यूज़ करेंगे कूल मिस्ट ह्यूमिडिफायर तो वो भी अच्छा रहेगा. आप ये चीज़ भी आप घर पे ट्राई कर सकते हैं. फोर्थ वन है उनको स्टीम देना. मीन्स जो आप घर में गर्म पानी करके उसके सामने बच्चे को बैठा देंगे तो उसकी जो स्टीम रहेगा वो उससे भी उसको काफ़ी अच्छा फील होगा. अगर आपको हॉस्पिटल नहीं जाना है, हॉस्पिटल में भी ये अवेलेबल होती है फैसिलिटीज़ कि वहाँ पे स्टीम देते हैं वो लोग. उससे अच्छा होगा कि घर पे आप एक कटोरी ले लीजिए, बाउल ले लीजिए, उसमें गर्म पानी कर दीजिए थोड़ा सा और उसमें जो स्टीम निकल रही है बेबीज़ को थोड़ा बिठा दीजिए तो उससे भी उसको काफ़ी अच्छा फील होगा. ये फोर्थ पॉइंट था. फिफ्थ पॉइंट ये है कि आप घर में छोटी बेबी के लिए एक फर्स्ट एड बॉक्स हमेशा रखिए. उसमें उसकी जो चीज़ें हैं कि अगर वो उसको कफ कोल्ड हो गया तो क्या क्या चीज़ें रखनी चाहिए हमें, उसका एक लिस्ट बनाइए. तो उसमें ये चीज़ होनी चाहिए कि नेज़ल ड्रॉप आता है, सलाइन नेज़ल ड्रॉप आता है, तो आप ये यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा. उसको दिन में 3 या 4 बार आप यूज़ कर सकते हो. उसको स्वीज करके एक नोज़ में डाल दीजिए और वैसे ही बच्चे को लेटे रहने दीजिए. 1 मिनट बाद दूसरे नोज़ में डालिए और 1 मिनट तक उसको लेटे रहने दीजिए. उससे क्या होगा, उसको ब्रीथ करने में आसानी होगी. वो अच्छा फील करेगा, हेल्दी फील करेगा तो जल्दी रिकवर हो जाएगा. ये आपको ध्यान रखना है. 6th पॉइंट ये है कि उसको अच्छी सी नींद दीजिए. अच्छी सी, उसको टाइम टू टाइम वो सो रहा है कि नहीं उसका ध्यान रखिए. अगर उसको सोने का टाइम हो गया तो उसको सुला दीजिए. उसकी केयर ज़्यादा कीजिए इस दौरान और उसको प्यार से बुलाइए. उसको अपने कंधे पे लेके जेंटल टैप देके उसको सुला दीजिए. ये सारी चीज़ें जो होती है इमोशनल, ये भी काफ़ी अफेक्ट करती है. बेबी को इस दौरान केयर की भी ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो आप ऐसे भी उसकी केयर कर सकती है और उसका ध्यान रख सकते हैं. उसके अलावा कोई और चीज़ है, बेबी रब आती है जो ऑनलाइन भी मिलती है. अभी तो डी मार्ट, सब शॉप, सब जगह पे मिलती है, आप वहाँ से ला सकते हैं. उसको क्या कीजिए, आप बेबी के जो पैर होते हैं उसके नीचे लगा दीजिए, फिर उसको सॉक्स पहना दीजिए. जब बेबी सो रहा हो रात को तब, या फिर दोपहर में उसका सोने का टाइम है तब ये सब चीज़ें आप करिए. ऐसा नहीं है कि बेबी ने विक्स लगाई है पैरों में, उसको सॉक्स पहनाया वो घर में घूम रहा है, ऐसा नहीं करना है. जब उसके सोने का टाइम हो रहा है तो उसको विक्स लगा दीजिए, सॉक्स पहना दीजिए, थोड़ी चेस्ट पे लगा दीजिए, थोड़ी बैक पे लगा दीजिए.
फिर उसको कंबल ओढ़ा दीजिए जिससे वो सो जाएगा तो उसको गर्मी मिलेगी, तो उसका जो पूरा बॉडी है टेम्परेचर है वो मेंटेन रहेगा और उसको सर्दी जल्दी से चली जाएगी। सो लेकिन जो बेबी रब है वो 3 महीने से छोटे बच्चों के लिए नहीं है, ये बात का आप खास ध्यान रखें, 3 महीने से बड़े बच्चों के लिए ही है। उसके अलावा आप दवाई अगर आप दे रहे हैं तो डॉक्टर को पूछ के लीजिए, बट एक आती है एजी 200 ट्राई कप सिरप आती है, वो इस दौरान बहुत ही अच्छी होती है बैक्टीरियल इन्फेक्शन से लड़ने के लिए, वो आपको बहुत ही हेल्पफुल है। और उसका दिन में एक ही डोज होता है 3.5 ml समथिंग, हाँ 3.5, लेकिन ये मुझे एग्जैक्टली मालूम नहीं है, आप बिना डॉक्टर को पूछे ये दवाई मत लेना, एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही दवाइयाँ लेना। इसके अलावा जो आप मैंने बताया होम रेमेडीज वो आप कर सकते हैं, बट जो दवाई लेनी है वो डॉक्टर से पूछे बिना आप कभी मत लेना। सो दैट्स ऑल फॉर नाउ। अगर और भी कुछ जानना है तो मेरे कमेंट सेक्शन में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, और सी यू नेक्स्ट टाइम, बाय बाय, बहुत सारा प्यार।